Now let us solve exercise now 6.3. इसमें आप solved examples देख लीजिए. We'll solve unsolved examples. हाँ. Find the slope of the tangent to the curve at x is equal to 4. देखिए. Y is equal to 3x raised to 4 minus 4x. तो पहले क्या करना है बच्चों, हमको इसको डिफरेंशिएट करेंगे हम लोग. ओके, डिफरेंशिएट दिस. डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स करेंगे. सो डी वाई बाय डी एक्स इज इक्वल टू 3 × 4x³ माइनस 4. सो डी वाई बाय डी एक्स इज इक्वल टू 12x³ माइनस 4. राइट. Therefore, we can say that slope of tangent to the curve y is equal to 3x raised to 4 minus 4x at x is equal to 4 is equal to dy by dx at x is equal to 4 karna hai. So 12 × 64 minus 4. So this is 764. Is it clear? Correct? Minus 4. समझ में आया बच्चों? इज इट क्लियर? हेलो. चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं. फाइंड द स्लोप ऑफ द टेंजेंट. देखिए वाई इज इक्वल टू एक्स माइनस 1 अपॉन एक्स माइनस 2. ठीक है. इसको पहले हम लोगों को क्या करना है बच्चों, इसको डिफरेंशिएट करना है. डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू x करना है. dy by dx is equal to second function into derivative of first function minus first function into derivative of second function whole divided by second function square बोलते हैं. So this is x minus 2 into 1, इसका derivative 1 आएगा, माइनस एक्स माइनस 1 इंटू इसका डेरिवेटिव 1 आएगा अपॉन एक्स माइनस 2 होल स्क्वायर. सो दिस इज इक्वल टू एक्स माइनस 2 माइनस एक्स प्लस 1 आएगा अपॉन एक्स माइनस 2 होल स्क्वायर. सो दिस विल गेट कैंसल्ड हियर. सो दिस इज इक्वल टू माइनस 1 अपॉन x माइनस 2 होल स्क्वायर. तो ये dy by dx. तो dy by dx at x is not equal to 2 दिया है, x is equal to 10. So minus 1 upon 10 minus 2 होल स्क्वायर ये आ जाएगा. So that is required slope is equal to minus 1 upon 64. Slope of the tangent to the curve. So let us find here. What is our curve? Y is equal to x³ minus x plus 1. So slope hum log kaise nikalte hai bachcho? इसको डिफरेंशिएट करना है. डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स करना है. तो डी वाई बाय डी एक्स इज इक्वल टू 3x² माइनस एक्स का डेरिवेटिव 1 आए, राइट. सो डी वाई बाय डी एक्स एट
x is equal to 2. X is equal to 2. This is equal to 3 into 2 square minus 1. 3 into 4 minus 1. 12 minus 1. This is 11. Therefore, slope of the tangent, or we can say that required slope is equal to 11, right? Chaliye, next question dekhte bachcha. Find the slope of the tangent to the curve y is equal to x cube minus 3x plus 2. पहला स्टेप हमारा क्या है, इसको डिफरेंशिएट करना है. डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू x करो. dy by dx इज इक्वल टू 3x स्क्वायर माइनस 3 आएगा ये, और कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो होता है. सो dy by dx एट x is equal to 3, this is equal to 3 into 3 square minus 3, 3 into 9 minus 3, 27 minus 3, this is 24. So we can say that required slope is equal to 24. चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम. चलिए ये क्वेश्चन करते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 5 और क्वेश्चन नंबर 6 है यहाँ पे. सो लेट अस टेक हियर, फाइंड द स्लोप ऑफ द नॉर्मल पूछा है बच्चे यहाँ पर. स्लोप ऑफ टेंजेंट निकालेंगे हम लोग पहले. तो ये पैरामेट्रिक फॉर्म में है. So, x is equal to a cos cube theta, y is equal to a sin cube theta, बराबर है. So, यहाँ पर differentiating with respect to theta करना पड़ेगा. So, dx by d theta is equal to 3a cos square theta into d dx of d d of cos theta. This is equal to 3a cos square theta into derivative of cos theta is minus sin theta. So this is minus 3a sin theta into cos square theta. So this is dx by d theta. Okay. उसके बाद में y इज इक्वल टू ए साइन क्यूब थीटा है, राइट. सो डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू थीटा करेंगे हम लोग. डी वाई बाय डी थीटा इज इक्वल टू ए इंटू थ्री साइन स्क्वेयर थीटा इंटू डी डी थीटा ऑफ साइन थीटा. सो दिस इज इक्वल टू 3a sin स्क्वायर थीटा. sin थीटा का डेरिवेटिव cos थीटा आएगा, बराबर. नाउ dy by dx इज इक्वल टू dy by d थीटा अपॉन dx by d थीटा. ये पैरामेट्रिक फॉर्म में. सो व्हाट इज dy by d थीटा? That is 3a sin square theta cos theta upon minus 3a sin theta cos square theta. इसमें का एक cos theta जाएगा, इसमें का एक sin theta जाएगा, ये जाएगा. So this is equal to what? Minus tan theta आएगा, बराबर. नाउ
dy by dx at theta is equal to pi by 2 आएगा. So minus tan pi by 2, this is equal to pi by 4 है ना ये, at pi by 4 पहला क्वेश्चन है हमारा, this is pi by 4, so this is minus 1. Okay, so what is this? This implies slope of the tangent is equal to minus 1. लेकिन हमको क्या पूछा है? Slope of the normal. Therefore, slope of the normal is equal to minus 1 upon slope of tangent लेना है. So minus 1 upon minus 1, so this is plus 1. So therefore we can say that required slope of the normal is equal to 1 आएगा, right? तो चलिए बच्चों आप वो दूसरा क्वेश्चन आप कर लीजिए, देखते हैं बच्चों हम लोग. सो व्हाट इज गिवन हियर? x इज इक्वल टू 1 माइनस a sin थीटा एंड y इज इक्वल टू b cos स्क्वायर थीटा. तो ये बच्चों हम लोगों को क्या दिया है? पैरामेट्रिक फॉर्म में दिया है. पैरामेट्रिक फॉर्म में दिया है तो हम लोग उसका डेरिवेटिव कैसे निकालना है हमें मालूम है. इसको डिफरेंशिएट कीजिए. डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू थीटा करेंगे तो dx by d थीटा इज इक्वल टू 1 का डेरिवेटिव 0 है माइनस a इंटू डेरिवेटिव ऑफ साइन थीटा इज कॉस थीटा. अगेन यार डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू थीटा करेंगे तो dy by d थीटा इज इक्वल टू b इंटू कॉस स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा बच्चों? 2 cos theta into d d theta of cos theta आएगा, right? This is equal to 2b cos theta. Derivative of cos theta is minus sin theta. यहाँ minus लिखेंगे. Okay, चलिए. अभी हम लोग क्या करेंगे? हम लोगों को चाहिए बच्चों dy by dx. dy by dx is equal to dy by d. Let us calculate here. dy by dx is equal to dy by d theta upon dx by d theta. What is dy by dx? बच्चों हमारा that is minus 2b cos theta into sin theta upon माइनस ए कॉस थीटा, राइट? ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा कॉस थीटा. ओके, तो डी वाई बाय डी एक्स इज इक्वल टू टू बी साइन थीटा अपॉन ये आ जाएगा, बराबर है? तो डी वाई बाय डी एक्स एट थीटा इज इक्वल टू पाई बाय टू, सो दिस इज इक्वल टू टू बी इंटू साइन पाई बाय टू अपॉन ई. तो ये साइन पाई बाय टू इज वन, सो टू बी इंटू वन अपॉन ए दिस इज इक्वल टू टू बी अपॉन ए हो जाए. नाउ हमको स्लोप ऑफ नॉर्मल निकालना है बच्चों. तो slope of normal is equal to minus 1 upon slope of tangent, right? So this is minus 1 upon 2b upon a, so this is equal to
माइनस ये अपॉन टू बी आएगा, राइट। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, फाइंड पॉइंट्स एट विच द टेंजेंट टू द कर्व y इज इक्वल टू x क्यूब माइनस 3x स्क्वायर माइनस 9x प्लस 7 इज पैरेलल टू x एक्सिस है। देखिए पैरेलल टू x एक्सिस, तो हियर y इज इक्वल टू x क्यूब माइनस 3x स्क्वायर माइनस 9x प्लस 7 है। तो लाइन इज पैरेलल टू x एक्सिस मींस उसका स्लोप जो है वो जीरो होता है। लाइन पैरेलल टू x एक्सिस इज मींस स्लोप वी हैव टू टेक जीरो। सो फर्स्ट वी विल डिफरेंशिएट हियर, डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू x करेंगे। तो dy by dx इज इक्वल टू 3x स्क्वायर माइनस 6x माइनस 9। सो dy by dx इज इक्वल टू 3 इज कॉमन, x स्क्वायर माइनस 2x माइनस 3 आएगा। ओके, गिवन टेंजेंट is parallel to x axis. Okay. This implies dy by dx is equal to 0. ठीक है? So 3 into x square minus 2x minus 3 is equal to 0. So what are its factors, students? x माइनस 3, x प्लस 2 इसके फैक्टर्स आएंगे, बराबर है। सो दिस इंप्लाइज x इज इक्वल टू 3, y x इज इक्वल टू माइनस। अभी हमको क्या करना है कि पॉइंट्स निकालना है। देखिए फाइंड द पॉइंट्स, तो रिक्वायर्ड पॉइंट्स कैसे निकालना है। व्हेन x इज इक्वल टू 3 फाइंड y, यहां पे लिखना है x की वैल्यू निकाल पुट करना है। y इज इक्वल टू 3 क्यूब माइनस 3 इंटू 3 स्क्वायर माइनस 9 इंटू 3 प्लस 7। दिस इज इक्वल टू 27 माइनस 27 माइनस 27 प्लस 7, बराबर है ना। दिस विल गेट कैंसल्ड, इट इज माइनस 20। पहला पॉइंट क्या आ जाएगा, 3 कॉमा माइनस 20 आएगा। ओके, अभी दूसरा क्या है, x इज इक्वल टू माइनस 2 लेना है। तो y इज इक्वल टू या x इज इक्वल टू माइनस 2 रखेंगे, माइनस 2 क्यूब माइनस 3 इंटू माइनस 2 स्क्वायर माइनस 9 इंटू माइनस 2 प्लस 7, तो ये माइनस 8 हो जाएगा। माइनस 2 का स्क्वायर 4 है, 4 इंटू माइनस 3 माइनस 12 माइनस माइनस प्लस 18 प्लस 7, सो दिस इज माइनस 20 प्लस 18 माइनस 2 प्लस 7, देयरफॉर पॉइंट क्या आ जाएगा, माइनस 2 कॉमा, राइट। कैलकुलेशन में कहीं गड़बड़ होती है तो बच्चों बताना है। रिक्वायर्ड पॉइंट्स 3 कॉमा माइनस 20 और माइनस 2 कॉमा
5। देखिए बच्चों यहां पर 8th क्वेश्चन में क्या है, फाइंड ए पॉइंट ऑन द कर्व एट विच द टेंजेंट इज पैरेलल टू द कॉर्ड, ऐसा दिया है। सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हियर। देखिए बच्चों, लेट अस सी दिस क्वेश्चन। फाइंड ए पॉइंट ऑन विच द कर्व, इस पॉइंट के ऊपर हम लोगों को क्या करना है, ये कर्व एट विच द टेंजेंट इज पैरेलल टू द कॉर्ड। सपोज दिस इज ए टेंजेंट, टेंजेंट ए बी, और ये जो टेंजेंट है दिस इज पैरेलल टू द कॉर्ड, ऐसा दिया है। यहां पे एक कॉर्ड है सी और डी, राइट, एंड जॉइनिंग द पॉइंट्स यहां पे 2,0 और ये 4,4 में से जा रही है कॉर्ड, बराबर है। हम लोगों को क्या निकालना है, फाइंड ए पॉइंट ऑन द कर्व एट विच, ये पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकालना है, बराबर है, एट विच द टेंजेंट इज पैरेलल टू द कर्व। ओके, सो लेट अस कैलकुलेट हियर। यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे स्लोप ऑफ ए बी इज इक्वल टू स्लोप ऑफ सी डी हो जाएगा, क्योंकि कॉर्ड इज पैरेलल टू द टेंजेंट हो जाएगा। सो व्हाट इज गिवन हियर, y इज इक्वल टू x माइनस 2 होल स्क्वायर। पहले हम लोग इसको डिफरेंशिएट करते हैं, डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू x, तो dy बाय dx इज इक्वल टू 2 इन ब्रैकेट x माइनस 2y, राइट, दिस इज इक्वल टू स्लोप ऑफ टेंजेंट बोल सकते हैं हम लोग, स्लोप ऑफ टेंजेंट। Now, we will calculate slope of chord y2 minus y1 upon x2 minus x1 निकालते हैं हम लोग, ये फार्मूला हमने देखा है, राइट, सो कॉल दिस एज x1 y1, दिस एज x2 y2, y2 means what, 4 minus 2 upon, sorry, 4 minus 0 upon 4 minus 2, this is 4 upon 2, create 2 again, barabar hai. Now what is our given condition, chord is parallel to tangent, that means slope of chord, this implies that slope of chord is equal to slope of tangent, if two lines are parallel then their slopes are equal, what is slope of chord, 2 hai. This is 2 in bracket x minus 2. So, this 2 will get cancelled. Yeah, 1 rahega. 1 is equal to x minus 2. This implies x is equal to 1 plus 2. Ye 3 aa gaya. Hum logon ko kya calculate karna hai bachcho? Ki find a point 2 on the curve at which the tangent is parallel. So, point on the required point on the curve at which tangent is parallel to chord. तो यहां y coordinate हम लोग निकालेंगे बच्चों, तो y is equal to ये जो है x minus 2 whole square है, ये 3 minus 2 होल स्क्वायर आ जाएगा, दिस इज इक्वल टू 1 स्क्वायर 1, सो देयरफॉर व्हाट विल बी रिक्वायर्ड फॉर, देयरफॉर रिक्वायर्ड पॉइंट
x is equal to 2, y is equal to 1. ठीक है, सो दिस इज रिक्वायर्ड पॉइंट पूछो. तो लेट अस होप आप लोगों को समझ में आया क्या बच्चों. ये बच्चों देखिए यहां पर हमने कई मिस्टेक किया है. देखिए यहां पर हम लोगों ने देखिए दिस इज माइनस टू बी कॉस थीटा साइन थीटा है, तो ये हम लोग ये टू हमारा छूट गया है. ओके सो लेट अस कैलकुलेट इट वंस अगेन. ओके हम लोग इसको फिर से करते हैं. देखिए बच्चों या फिर हम लोग क्या करेंगे बच्चों, डी वाई बाई डी ये तो हमने निकाला है बराबर है. व्हाट वी विल डू हियर, हम लोग डी वाई क्वेश्चन नंबर 7 लेट अस सी. फाइंड पॉइंट एट विच द टेंजेंट टू द कर्व इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस दिया है. पॉइंट्स निकालना है जहां पर टेंजेंट इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस. व्हाट इज आवर हियर, y इज इक्वल टू x क्यूब माइनस 3x स्क्वायर माइनस 9x प्लस 7. Let us differentiate this. Differentiating with respect to x करते हैं. तो dy by dx is equal to 3x square minus 6x minus 9. So 3x square minus 2x माइनस 3 आएगा. 3 इन ब्रैकेट इसके फैक्टर्स क्या आएंगे बच्चों, x माइनस 3 x प्लस 1 आएंगे. ओके ये dy by dx. अब यहां पर हम लोगों को क्या दिया है बच्चों कि टेंजेंट इज पैरेलल, टेंजेंट इज पैरेलल टू x axis. This implies dy by dx is equal to 0. तो यहां 0 हो जाएगा. ये 0 is equal to 3 in bracket x minus 3 into x plus 1. So this implies this is x is equal to 3 and x is equal to माइनस वन है. देयरफॉर हम लोगों को पॉइंट्स निकालना है बच्चे. फाइंड पॉइंट्स, एक्स कोऑर्डिनेट्स दो मिले तो एक्स की वैल्यू यहां पे रखना है. पुट एक्स इज इक्वल टू 3 इन वाई इज इक्वल टू एक्स क्यूब माइनस 3x स्क्वायर माइनस 9x प्लस सेवन करेंगे. सो लेट अस पुट वैल्यूज हियर, y इज इक्वल टू 3 क्यूब माइनस 3 इंटू 3 स्क्वायर माइनस 9 इंटू 3 प्लस 7. दिस इज 27 माइनस 27 माइनस 27 प्लस 7. दिस विल गेट कैंसल्ड. This is minus 20. हमारा फर्स्ट पॉइंट क्या आ जाएगा बच्चों, x is equal to 3, second. Okay. Now second point हमको निकालना है. Put x is equal to minus 1 in y is equal to x cube minus 3x square minus 9x plus 7. So this is equal to minus 1 cube minus 3 into minus 1 square minus 9 into minus 1 plus 7. So this is minus 1 minus 3 plus 9 plus 7. So this is minus 4
minus 4 plus 9 plus 5 plus 5 plus 7 12 आ जाएगा। हमारा पॉइंट क्या आ जाएगा बच्चों, माइनस वन कॉमा 12 आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 8, माइनस वन कॉमा 12 और दूसरा जो पॉइंट है 3 कॉमा माइनस 20 आएगा। ओके, सो दिस इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बच्चों। नाउ लेट अस सी नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 9 देख लीजिए बच्चों। Find the point on the curve y is equal to x cube minus 11x plus 5 at which the tangent is y is equal to x minus 11. So find the point on the curve में point निकालना है जहां पे tangent निकाली है देखिए। So let us find here. पहले question अच्छे से समझ लीजिए बच्चों। y is equal to x cube minus 11x plus 5. Find the point, इस curve पे point निकालना है जिस point में से ये tangent निकाली है। ओके, राइट। तो dy by dx is equal to, इसको differentiate करेंगे बच्चों, 3x square minus 11 आ जाएगा, राइट। This is equal to स्लोप ऑफ द टेंजेंट, बराबर। उसके बाद में हमें इक्वेशन ऑफ टेंजेंट दिया है, y इज इक्वल टू x माइनस 11। देयरफॉर देखिए y इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, इस फॉर्म में एम स्लोप होता है, देयरफॉर स्लोप ऑफ लाइन इज इक्वल टू, और स्लोप ऑफ टेंजेंट इज इक्वल टू 1 आएगा, बराबर है। ये कोएफिशिएंट ऑफ एक्स इज 1, देयरफॉर देखिए स्लोप ऑफ टेंजेंट 3x स्क्वायर माइनस 11 है, स्लोप ऑफ टेंजेंट इज 1, देयरफॉर dy / dx इज इक्वल टू स्लोप ऑफ टेंजेंट This is 3x square minus 11 is equal to 1 and 3x square is equal to 1 plus 11. 3x square is equal to 12. This implies x square is equal to 12 upon 3. X square is equal to 4. This implies x is equal to plus or minus 2. तो देखिए बच्चों, हम लोगों को दो पॉइंट्स मिलेंगे जहां से ये टेंजेंट जो है निकाली जा सकती है। ओके, सो एक्स इज इक्वल टू 2, वाई इज इक्वल टू, अब यहां पे क्या करेंगे हम लोग, put x is equal to 2 in y is equal to x cube minus 11x plus 5, y is equal to 2 cube minus 11 into 2 plus 5, 8 minus 22 plus 5, ये आ जाएगा 13 minus 22, ये 9, y is equal to 9 आएगा बच्चों, ओके, minus 9 आएगा, this is minus 9, ओके, right, इसके बाद में, let us take x is equal to minus 2, so put x is equal to minus 2 in y is equal to x cube minus 11x plus 5, minus 2 cube minus 11 into minus 2 plus 5 minus 8 plus 22
plus 5 minus 8 plus 27 this is equal to 19 which we can say that therefore required points पहला पॉइंट क्या आया हमारा 2 कॉमा माइनस 9 और दूसरा पॉइंट माइनस 2 कॉमा 19 चलिए लेट अस सी क्वेश्चन नंबर 10 नाउ व्हाट इज क्वेश्चन नंबर 10 बच्चों फाइंड द इक्वेशन ऑफ ऑल लाइंस हैविंग स्लोप 1 स्लोप माइनस 1 That are tangent to the curve. कि देखिए इस कर्व को माइनस वन स्लोप लाइन्स का और वो इनको टेंजेंट भी है ऐसे इक्वेशन वी हैव टू फाइंड द इक्वेशन ऑफ आवर लाइन्स हैविंग स्लोप माइनस वन दैट आर टेंजेंट टू द कर्व y इज इक्वल देखिए बच्चों हम लोगों को पहले फर्स्ट स्टेप हमें क्या करना है कि y इज इक्वल टू 1 upon x minus 1. I can write this as x minus 1 raised to minus 1. We'll differentiate this first. Differentiating with respect to x kijiye. So dy by dx is equal to kya aayega ye? Minus 1 into x minus 1 minus 1 minus 1 d dx of x minus 1 is equal to This is minus 1 up into x minus 1 bracket raised to minus 2, 1. So this is minus 1 upon x minus 1 whole square. So here dy by dx. यहाँ पर हम लोगों को dy by dx दिया है. This is equal to minus 1 दिया है. Okay. Is equal to 1 upon x माइनस वन होल स्क्वायर या माइनस वन माइनस माइनस प्लस हो जाएगा सो x माइनस वन होल स्क्वायर इज इक्वल टू वन तो x माइनस वन इज इक्वल टू प्लस और माइनस वन आएगा सो x माइनस वन इज इक्वल टू वन और x माइनस वन इज इक्वल टू माइनस वन आएगा तो x इज इक्वल टू माइनस वन इधर आने के बाद प्लस हो जाएगा टू और यहाँ पे x इज इक्वल टू जीरो आएगा तो यहाँ पे स्लोप निकालने पॉइंट क्या हो जाएगा बच्चों पॉइंट्स व्हेन x इज इक्वल टू टू यहाँ x इज इक्वल टू टू देन y इज इक्वल टू क्या आएगा वन अपॉन टू माइनस वन दैट इज वन आएगा वन अपॉन टू माइनस वन मीन्स वन ये हो जाएगा तो एक पॉइंट आ गया हमारा टू कॉमा वन देन एक्स इज इक्वल टू जीरो है देखिए राइट वाई इज इक्वल टू वन अपॉन जीरो माइनस वन या माइनस वन राइट हमारे पॉइंट्स आ गए टू कॉमा वन और जीरो कॉमा माइनस वन अभी इक्वेशन ऑफ लाइन निकालना है देखिए बच्चों So we'll find equation of line. Equation of line. अगर हमको स्लोप मालूम है और पॉइंट मालूम है तो वी कैन कैलकुलेट इक्वेशन ऑफ लाइन इक्वेशन ऑफ लाइन पासिंग थ्रू टू कॉमा वन एंड स्लोप माइनस वन वाई माइनस वाई वन इज इक्वल टू एम इन ब्रैकेट एक्स माइनस एक्स तो वाई माइनस वाई वन इसको बोलेंगे वन इज इक्वल टू माइनस वन इन ब्रैकेट एक्स माइनस टू एक्स वन ये हो जाएगा वाई माइनस वन इज इक्वल टू माइनस एक्स प्लस टू क्या आ जाएगा बच्चों x ले लीजिए प्लस y माइनस वन माइनस टू इज इक्वल टू जीरो
x plus y minus 3 is equal to 0 आएगा. इक्वेशन ऑफ लाइन पासिंग थ्रू इक्वेशन ऑफ लाइन पासिंग थ्रू 0, -1. तो y minus y1 is equal to m in bracket x minus x1. देखिए बच्चों m is equal to minus 1 है ना, so y minus y1 तो ये plus 1 हो जाएगा, is equal to minus 1 x minus 0 आ जाएगा, x1 is 0. So y plus 1 is equal to minus x, इधर ले लीजिए इसको, x plus y plus 1 is equal to 0. So required equations हमारे क्या आ जाएंगे, x plus y minus 3 is equal to 0. Question number 13 लेते हैं बच्चों हम लोग. So what is given here? कि find points on the curve, points निकालना है. देखिए बच्चों, x square upon 9 plus y square upon 16 is equal to 1, at which the tangent is parallel to, tangents are parallel to x axis ऐसा दिया है, right? So let us take this equation now. X square upon 9 plus y square upon 16, this is equal to 1. तो बच्चों इसको हम लोग क्या करेंगे, y square upon 16 is equal to 1 minus x square upon 9 आएगा. y square is equal to, इसको इधर मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, 16 into 9 minus x square upon 9. So this is y is equal to, ये क्या आ जाएगा, 4 upon 3 under square root 9 minus x square आएगा. तो इसको हम लोग क्या करेंगे, अभी differentiate करेंगे. Differentiating with respect to x करेंगे. So dy by dx is equal to 4 upon 3. देखिए बच्चों, व्हाट इज डेरिवेटिव ऑफ रूट एक्स, डी डी एक्स ऑफ रूट एक्स क्या है, 1 अपॉन 2 रूट एक्स है, बराबर है. व्हाट इज डेरिवेटिव ऑफ 1 अपॉन रूट 2 एक्स, सो दैट इज, चलिए या फिर आप लोगों को मैं बताता हूं इसका कैसा डेरिवेटिव आ रहा है. सो आई कैन राइट 9 minus x square, this is 4 upon 3 into 9 minus x square bracket raised to 1 by 2, right? तो देखिए बच्चों हम लोग क्या करेंगे, ये root ddx of root x is equal to 1 upon 2 root x है ना, so I will take, I will use the same. So what is derivative here, इसका 1 upon 2 under square root 9 minus x square into d dx of 9 minus x square, composite function. यहाँ पे 9 minus x square का derivative लेना पड़ेगा, यहाँ x है तो x का derivative 1 आता है, so 2 1s are 2 2s आएगा, 2 by 3 into 1 upon under square root 9 minus x square. इसका derivative क्या आएगा बच्चों, देखिए 9 का derivative 0 और माइनस एक्स स्क्वायर का माइनस टू एक्स है. डायरेक्ट डिफरेंशिएट करते हैं, डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स करते हैं, तो ये क्या आ जाएगा, टू एक्स अपॉन नाइन प्लस टू वाई अपॉन सिक्सटीन इन टू डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू जीरो आएगा.
तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये 1/8 आएगा, y/8 इंटू डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू -2x/9 आएगा, राइट। तो डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू, ये इधर आएगा, ये -16x/9y आएगा, राइट। तो यहां पर ये यहाँ ऐसी इसी ला इसी में रखते हैं, ऐसा है, रखते हैं इसको। ओके, सो व्हाट इज गिवन हियर कि टेंजेंट्स आर पैरेलल टू आई एक्सिस, टेंजेंट्स आर पैरेलल टू एक्स एक्सिस। अगर समझो पैरेलल टू एक्स एक्सिस है तो स्लोप इज इक्वल टू 0 आएगा, स्लोप इज इक्वल टू 0। दिस इंप्लाइज 0 इज इक्वल टू, देखिए ये स्लोप, दिस इंप्लाइज डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू 0 है। तो यहां रखेंगे 0 इज इक्वल टू -16x/y, ये y इधर आएगा, 0 इज इक्वल टू -16x, दिस इंप्लाइज x इज इक्वल टू 0 आएगा, बराबर है। तो यहां पर हमको क्या पॉइंट्स निकालना है बच्चों, तो x इज इक्वल टू 0 आया है, बराबर है। तो व्हेन x इज इक्वल टू 0 सो पुट x इज इक्वल टू 0 हियर इन x²/9 प्लस y²/16 इज इक्वल टू 1। तो ये 0 हो जाएगा, 0 प्लस y²/16 इज इक्वल टू 1, दिस इंप्लाइज वाई स्क्वायर इज इक्वल टू 16, दिस इंप्लाइज वाई इज इक्वल टू प्लस आर माइनस 4 आएगा। तो देयर फोर व्हाट विल बी द रिक्वायर्ड पॉइंट्स, देखिए बच्चों रिक्वायर्ड पॉइंट्स एक्स इज इक्वल टू 0 है, तो एक बार 4 और उसके बाद में 0, -4, राइट, इज इट क्लियर। अब यहां पर इफ इट इज पैरेलल टू वाई एक्सिस ऐसा दिया है, पैरेलल टू वाई एक्सिस, तो यहां पर इफ टेंजेंट इज पैरेलल टू वाई एक्सिस, टेंजेंट्स आर पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, तो डेरिवेटिव क्या होता है, डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू 0 आता है, राइट। सो विल टेक हियर टेंजेंट, टेंजेंट इज पैर टेंजेंट, टेंजेंट्स आर पैरेलल टू वाई एक्सिस बोलेंगे। y एक्सिस को अगर पैरेलल है, दिस इंप्लाइज डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू 1/0, या हम लोग ऐसा भी बोल सकते कि dx/dy इज इक्वल टू 0 आएगा, इसका रेसिप्रोकल लेंगे तो। सो देयर फोर इसका रेसिप्रोकल क्या आएगा, दिस इंप्लाइज dx/dy इज इक्वल टू 9y/-16x। तो यहां पे हम लोग लिखेंगे, देखिए बच्चों dx/dy इज इक्वल टू 0, तो यहाँ क्या आ जाएगा, इसमें 0 हो जाएगा, यहाँ 0 इज इक्वल टू 9y/-16x। तो ये इधर आएगा, तो 0 इज इक्वल टू 9y, y इज इक्वल टू 0, देयरफोर y इज इक्वल टू 0 रखो यहां पर, पुट y इज इक्वल टू 0 इन x²/9 प्लस y²/16 इज इक्वल टू 1, दिस इंप्लाइज x²/9 प्लस 0 इज इक्वल टू 1, x² इज इक्वल टू 9, x इज इक्वल टू प्लस और माइनस 3। तो व्हाट विल बी आवर रिक्वायर्ड पॉइंट्स, रिक्वायर्ड पॉइंट्स तो हमारा ये 3, y इज इक्वल टू 0, 3, 0
x is equal to 3 है ना, 3 कॉमा 0 राइट, y की वैल्यू रखेंगे यहाँ पे तो x की वैल्यू आएगा और ये माइनस 3 कॉमा y कोऑर्डिनेट 0. सो इन दिस वे वी कैन कैलकुलेट हियर पॉइंट्स. चलिए बच्चों देखिए ये क्वेश्चन क्या है. फाइंड द इक्वेशन ऑफ द टेंजेंट्स एंड नॉर्मल टू द कर्व गिवन कर्व्स एट द इंडिकेटेड पॉइंट्स. तो इसमें का कौन सा क्वेश्चन बताना है बोलिए बच्चों. ये तो पांचवा तो क्वेश्चन करेंगे और ये चार में से y इज इक्वल टू एक्स रेज टू 4 माइनस 6x क्यूब प्लस 13x स्क्वायर माइनस 10x प्लस 5. और यहां पे क्या दिया है, एट 1,3 दिया है. ठीक है, चलिए ठीक है, डिफरेंशिएट करते हैं बच्चों. डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू x, dy by dx इज इक्वल टू 4x क्यूब आएगा माइनस 18x स्क्वायर बराबर है. हाँ, प्लस 26x माइनस 10 बराबर है. So therefore here this is equal to dy by dx is equal to, चलिए यही आएगा, इसमें कोई चेंज नहीं है राइट. ओके, तो देखिए बच्चों हम लोगों को क्या करना है यहाँ पे. dy by dx at x is equal to 1,3 निकालना है. तो x इज इक्वल टू 1 रखेंगे यहाँ पे, 4 इंटू 1 क्यूब माइनस 18 इंटू 1 स्क्वायर प्लस 26 इंटू 1 माइनस 10. दिस इज 4 माइनस 18 प्लस 26 माइनस 10 आएगा. दिस इज 30 माइनस 28. So this is equal to 2 आएगा बच्चों, dy by dx which is equal to slope of the tangent. Now इसके बाद में हमको क्या करना है, equation of tangent लिखेंगे. equation of tangent passing through वन कॉमा थ्री एंड स्लोप टू. तो इक्वेशन क्या है हमारा, वाई माइनस वाई वन इज इक्वल टू यम इन ब्रैकेट एक्स माइनस एक्स वन लिखते हैं राइट. तो हम लोग इसको बोलेंगे बच्चों ये एक्स वन वाई वन बोलेंगे और ये यम बोलेंगे इसको. तो y माइनस 3 इज इक्वल टू स्लोप हमारा 2 है x माइनस 1. तो y माइनस 3 इज इक्वल टू 2x माइनस 2 आएगा. व्हाट विल बी दिस, 2x माइनस y माइनस 2 प्लस 3 इज इक्वल टू 0. दैट इज 2x माइनस y प्लस 1 इज इक्वल टू 0. दिस इज द इक्वेशन ऑफ टेंजेंट है. देखिए बच्चों This is the equation of tangent. अभी हमको क्या करना है, नॉर्मल का भी निकालना है. तो लेट अस फाइंड इक्वेशन ऑफ नॉर्मल. तो देखिए बच्चों टेंजेंट का अगर स्लोप मालूम है तो नॉर्मल का स्लोप निकाल सकते हैं हम लोग, माइनस वन बाय स्लोप ऑफ टेंजेंट बराबर है.
slope of normal is equal to minus 1 upon slope of tangent आएगा, बराबर है। So this is equal to minus 1 upon slope of tangent कितना है हमारा 2, so it is minus 1 by 2. Now equation of normal passing through one comma three slope minus 1/2. What is that? Y minus y1 is equal to m in bracket x minus x1. So call this as x1, y1, this as m bolenge. So y minus 3 is equal to minus 1 by 2 in bracket x minus 1. इसको 2 इधर लेंगे, 2y minus 6 is equal to minus x plus 1 आएगा. This implies x plus 2y minus 6 minus 1, इसको इधर ले लिया लेफ्ट हैंड साइड में, is equal to 0. So this is x plus 2y minus 7 is equal to 0. Right? So let us take bachao one more question here. We'll take now question number 5 लेंगे, question number 5 है, x is equal to cos t है, y is equal to sin t है, और t is equal to pi by 4 है, तो ये parametric form में है बच्चों, तो इसको differentiate करेंगे with respect to t करेंगे हम लोग, differentiating with respect to t, तो ये आ जाएगा dx upon dt is equal to minus sin t आएगा, और ये dy by dt is equal to cos t आएगा. So dy by dx is equal to क्या है बच्चों हमारा, dy by dt upon dx by dt आएगा. तो dy by dt बोले तो cos t है, और dx by dt बोले तो minus sin t है, so this is equal to minus cot t आएगा, cos t upon sin t, right, which is equal, this is equal to minus cot t, which is slope of tangent, oh, sorry, this will not be slope of tangent. Now हमको क्या करना है, dy by dt at t is equal to pi by 4 लेना है. So this is equal to minus cot of pi by 4. This is equal to minus 1, which is equal to slope of the tangent. Right. Now इसके बाद में हम लोग क्या करेंगे बच्चों? Equation of line लिखना है. Equation of tangent passing through equation of tangent passing through x sear x comma y the and here we'll calculate here बच्चों यहाँ पे क्या करेंगे x coordinate और y coordinate निकालेंगे पहले हम लोग राइट एक्स इज इक्वल टू कॉट ऑफ पाई बाय फोर निकालेंगे एक्स इज इक्वल टू वन आएगा बराबर वाई इज इक्वल टू साइन पाई बाय फोर कॉस पाई बाय फोर सॉरी दिस इज कॉस पाई बाय फोर इट इज वन अपॉन रूट टू
और y इज इक्वल टू साइन x है ना, साइन t है, t साइन t, सो t इज इक्वल टू साइन 5/4, दैट मीन्स 1/√2 आएगा, राइट। सो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट पासिंग थ्रू √2, √2 एंड स्लोप बराबर। तो यहां पर y माइनस वाई वन इज इक्वल टू यम इन ब्रैकेट x माइनस एक्स वन, कॉल दिस एज x1 y1, सो y माइनस 1/√2 इज इक्वल टू स्लोप मीन्स माइनस वन x माइनस 1/√2, सो दिस इज, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा बच्चों, देखिए रूट 2y माइनस 1/√2 इज इक्वल टू √2x माइनस 1/√2, ये √2 √2 विल गेट कैंसल्ड, राइट। सो √2y माइनस 1 इज इक्वल टू माइनस √2x प्लस 1, इसको इधर ले लीजिए लेफ्ट हैंड साइड में, √2x प्लस √2y माइनस 1 माइनस 1 इज इक्वल टू 0, सो देयरफॉर दिस इंप्लाइज √2x प्लस √2y माइनस 2 इज इक्वल टू 0। इसको बच्चों हम लोग √2 से डिवाइड करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, x प्लस y माइनस √2 इज इक्वल टू 0, सो दिस इज द इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, राइट। नाउ वील टेक हियर इक्वेशन ऑफ नॉर्मल निकालेंगे, स्लोप ऑफ नॉर्मल इज इक्वल टू माइनस 1/ स्लोप ऑफ टेंजेंट, बराबर है। सो माइनस 1/ व्हाट इज स्लोप ऑफ टेंजेंट, दैट इज माइनस 1, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, देयरफॉर इक्वेशन ऑफ नॉर्मल पासिंग थ्रू वही पॉइंट क्या आ जाएगा बच्चों, 1/√2, 1/√2 एंड स्लोप 1, सो व्हाट विल बी दैट, y माइनस y1 इज इक्वल टू m इन ब्रैकेट x माइनस x1, राइट। तो y माइनस 1/√2 इज इक्वल टू 1 इन ब्रैकेट x माइनस 1/√2, राइट। तो दिस इज √2 माइनस 1/√2 इज इक्वल टू, ये वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वही आएगा √2x माइनस 1/√2, दिस √2 √2 विल गेट कैंसल, राइट। सो व्हाट विल बी दिस, दिस इंप्लाइज, देखिए √2x इसको इधर लाइए माइनस √2y माइनस 1 प्लस 1 इज इक्वल टू 0, दिस इज √2x माइनस √2y प्लस 0 है, रूट टू से डिवाइड कर दीजिए x माइनस y इज इक्वल टू 0, सो दिस इज द इक्वेशन ऑफ नॉर्मल।